अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, ज़काउल्लाह कार्स टिप्स चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वीवर्स, जब हम गाड़ी सर्विस कराते हैं, ठीक है, तो इंजन के हवाले से मैंने कहा वीडियो बना देते हैं कि इंजन को मतलब लो प्रेशर जो है वो पानी मारा जाए या फिर हाई प्रेशर मारा जाए। तो इसी हवाले से मैंने कहा एक वीडियो बना देते हैं, ठीक है, तो लोगों को पता चल जाएगा कि वरना अगर हम हाई प्रेशर मार देते हैं तो गाड़ी स्टार्ट होगी या नहीं होगी, लो प्रेशर मारेंगे तो क्या होगा, हाई प्रेशर से क्या नुकसान होगा। तो मैंने कहा चलो इस पर एक वीडियो बना देते हैं, ठीक है। तो हम गाड़ी यहाँ पर ले आए हैं, सर्विस कर दी है हमने, ठीक है। अभी जो है वो इंजन को पानी मारते हैं, उससे पहले आपको हम इंजन दिखा देते हैं। तो चलो आपको इंजन दिखा दें, फिर हम उसको जो है वो पानी मारेंगे। ये देखें, इंजन जो है वो अभी तक मतलब खुश्क लगा हुआ है, ठीक है। अभी हमने इसको पानी नहीं मारा, आप देख सकते हैं, ठीक है। अब हम इसको पानी मारेंगे, हाई प्रेशर से मारेंगे या लो प्रेशर से, ये काफ़ी सवाल आते हैं। तो लो प्रेशर से मारा जाए तो बेहतर है, ठीक है। तो इसीलिए कि पानी जो है वो पलकों में यहाँ पे चला जाता है, ठीक है, और कोयल वगैरह में यहाँ पे कोयल में चला जाता है, करंट कोयल में। तो इसी वजह से गाड़ी जो है वो स्टार्टिंग में स्टार्ट तो हो जाती है लेकिन थोड़ी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। धक्के मारते हैं या फिर काफ़ी ज़्यादा स्लप लेती है, उसके बाद जाके स्टार्ट होती है, ठीक है। तो अब हम इसको पानी मारेंगे, उसके बाद आपको बताएंगे कि ये स्टार्ट होती है कि नहीं, ठीक है। ये देखें, अब हमने जो है वो इसको सरफ इंजन को लगा दिया है, ठीक है। अभी इसको हम पानी मारेंगे लो प्रेशर से, ठीक है। लो प्रेशर से मारेंगे तो फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट होती है कि नहीं। गाइस, हमने अब इसको पानी मार लिया, ठीक है, लो प्रेशर से मारा था। अब माशाल्लाह सफाई हो गई है अच्छे तरीके से। पहले जो थी वो मट्टी वगैरह बहुत थी, इसलिए हमने कहा मार देते हैं पानी, क्या हो जाएगा, इंशाल्लाह स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अभी देखते हैं, स्लप मारते हैं क्या करती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले न्यूट्रल कर लेते हैं इसको, ठीक है। अब न्यूट्रल है, बिस्मिल्लाह। स्टार्ट तो हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, लेकिन थोड़ी मिसिंग थोड़ी सी करेगी, ठीक है। उसकी वजह यह है कि ये ठंडी हो गई है, ठीक है, ठंडी हो गई है क्योंकि पानी हमने इंजन पे मारा था, ठीक है। देखे स्टार्ट हो गई है, लेकिन थोड़ी मिसिंग करेगी। जब गर्म हो जाएगी ना तो इंशाल्लाह चल जाएगी। ये इसमें हमने पन्नी जो है वो लगा दी थी, ठीक है। अब इसको उतार देते हैं, पन्नी को हमने उतार दिया, ठीक है। अभी ये देखें थोड़ी सी मिसिंग कर रही है, अब इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर देना, छोटा सा कमेंट भी कर देना, ठीक है। और ये देखें धुआं निकल रहे हैं, ये यहाँ पे मतलब गर्म हो रही है। अभी पानी पड़ा था सिलेंडर पे, तो यहाँ पे ये धुएँ निकाल रही है। तो इसका कोई इशू नहीं है, कोई परेशानी कोई भी नहीं है, ठीक है। ये पानी जो है वो पानी पड़ रहा है सिलेंडर पे, इसी वजह से ये धुआं मार रही है, ठीक है। तो अब स्टार्ट हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, छोटा सा कमेंट भी कर देना, ठीक है। थोड़ा एक्सीलेटर देते हैं, 1 मिनट टैप को बंद करते हैं। अभी आप देखेंगे, ठीक है, थोड़ी सी मिसिंग करेगी क्योंकि ये अभी ठंडी है। अब देखना, ये देख, थोड़ी सी मिसिंग करे, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी, ठीक है। अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।